18 जनवरी को जिन बच्चों ने मेंस दिया है उनके लिए एक अच्छी खबर है। एसएससी ने अपनी गलती स्वीकार की है और एसएससी ने जो टाइपिंग टेस्ट था जो सेकेंड शिफ्ट में हुआ था उसे कैंसिल करते हुए अगला डेट 31 जनवरी को 1 बजे का तय किया है, जिस समय आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। एडमिट कार्ड 27 तारीख तक लोड हो जाएगा और आप एसएससी के साइट को जरूर विजिट करके इस एडमिट कार्ड को डाउनलोड करके रख लीजिएगा, क्योंकि आपको मौका मिल रहा है टाइपिंग टेस्ट फिर से देने का 31 जनवरी 2025 को दोपहर को 1 बजे।